Hello, my dear aspirants. Today we'll be discussing another topic which is very important from the point of view of GATE exam, that is convective heat transfer. We'll be basically discussing on convective heat transfer coefficient, from where you can expect one numerical in your GATE exam in both XE and XL. Now, before moving on to the topic, let me tell you something about this XE and XL group. As I was getting questions in the comment box regarding XE and XL, let me tell you something. Food technology paper is common for both XE and XL group. So whatever I have discussed in previous videos and whatever I will be uploading in future, those things are applicable both for XE aspirants and XL aspirants. XE ke liye jo appear kar rahe hain, उनका जो फूड टेक का पेपर है वही सेम पेपर एक्सेल वालों का भी है. तो सेम वीडियो आप दोनों लोग फॉलो कर सकते हैं, जो एक्सेल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं वो भी और जो एक्सेल के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं वो भी. तो कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट आज का टॉपिक है और इस कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट से यू कैन एक्सपेक्ट अ न्यूमेरिकल विच विल कैरी टू मार्क्स और क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है तो उसमें आपको आंसर इनपुट करना होगा एंड देर विल नॉट बी एनी नेगेटिव मार्किंग. नाउ लेट मी टेल यू फर्स्ट अबाउट हीट ट्रांसफर. हीट ट्रांसफर के बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो अपलोड किया था, तो आई विल नॉट डिस्कस मच अबाउट हीट ट्रांसफर. हीट ट्रांसफर कब हो सकता है? हीट ट्रांसफर इज पॉसिबल बिटवीन टू डिफरेंट बॉडीज, इफ देर इज बॉडी वन एंड इफ देर इज बॉडी टू. So, heat transfer is possible between these two bodies when one body is at a high temperature and another body is at a low temperature. तो तब क्या होगा? जो body high temperature पे है वो अपनी heat को lose करेगी, तो इसका temperature कम होगा, ये heat lose करेगी, heat transfer होगा. heat transfer को हम denote कर रहे हैं Q से. अब ये heat transfer किसे कर रही है? body 2 को. that means इसका जो low temperature था पहले, अब ये टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा. तो ये हीट ट्रांसफर प्रोसेस कब तक चलेगा? जब तक इन दोनों बॉडीज का टेम्परेचर सेम ना हो जाए. दैट मीन्स दे डोंट अटेन एन इक्विलिब्रियम पॉइंट. दैट इज कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर. सॉरी, दैट इज हीट ट्रांसफर. नाउ विल बी टॉकिंग अबाउट कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर, विच इज द पॉइंट ऑफ डिस्कशन फॉर टूडेज वीडियो. कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर, दिस इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ फ्लूइड्स. Fluids, it includes both liquid and gases. Liquid and gases दोनों fluids के अंडर में include हो रहे हैं. तो अगर heat transfer हो रहा है, fluids में heat transfer हो रहा है, तब हम उसको किस में include करेंगे? Convective heat transfer में. Generally heat transfer can be of three types: conduction heat transfer, convective heat transfer and radiation heat transfer. So in case of convective heat transfer will occur in case of fluids. How this will occur? Because of the movement. Movement of what? Movement of particles present in the fluid. If there is bulk movement of particles, अगर मूवमेंट हो रहा है, किसका हो रहा है? पार्टिकल्स का. ये पार्टिकल्स कहाँ प्रेजेंट है? लिक्विड में या फिर गैस में. जैसे मान लीजिए वाटर, व्हेन वाटर कम्स टू बॉइलिंग व्हाट हैपेंस? द पार्टिकल्स, वाटर पार्टिकल्स, दे मूव एंड बिकॉज ऑफ द मूवमेंट ऑफ द पार्टिकल्स देयर इज हीट ट्रांसफर. तो एंटायर वाटर बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो सेम हो जाता है. सो नाउ वी हैव अंडरस्टूड व्हाट इज हीट ट्रांसफर एंड व्हाट इज कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर. नाउ If I say that there is a object, this is a solid object. This is a solid object and this is at a certain temperature. Now, if this solid object is at a temperature which is equal to 90 degrees Celsius, suppose, and this has been placed at room temperature and that room temperature is 20 degrees Celsius, then what do you expect? Obviously, there will be heat transfer. What I said just now is, we have this solid and this solid is at a temperature that is 90 degrees Celsius and it is placed at a room where the temperature is 20 degrees Celsius. Now, obviously, if it is placed in a room, then this room carries air. Air matlab kya hai ye? Gas.
तो सॉलिड से हीट ट्रांसफर होगा कहाँ पे, इस गैस में। तो ये भी कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर में ही आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हीट ट्रांसफर किस बेसिस पे हो रहा है, इस गैस के मूवमेंट के बेसिस पे। जब इस एयर का मूवमेंट होगा, ये एयर इस सॉलिड पार्टिकल के ऊपर से जब मूव करती हुई जाएगी तो ऑब्वियसली इस सॉलिड के हीट को वो अब्सॉर्ब कर लेगी। इन दैट केस 90 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर रिड्यूस करेगा और ये 20 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज होगा। और ये प्रोसेस कब तक चलेगा? जब तक इक्विलिब्रियम टेम्परेचर अटेन ना हो जाए। नाउ दिस हीट ट्रांसफर, कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर, दिस इज डिपेंडेंट अपॉन न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। जैसे ही हम कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर की बात करते हैं तो वहां पे एक लॉ इन्वॉल्व हो जाता है, वो है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। फर्स्ट विल कंप्लीट डिस्कशन ऑन द थ्योरी पार्ट एंड देन वी विल सॉल्व न्यूमेरिकल। आई विल सॉल्व अ न्यूमेरिकल व्हिच हैज कम इन द ईयर 2018 इन गेट एग्जाम। एज यू ऑल आर नाउ प्रिपेयरिंग फॉर 2020 एग्जाम, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, कीपिंग इन माइंड 2020 एग्जाम। Newton's law of cooling. Now, what does this Newton's law of cooling states? It states that the rate of loss of heat of a body is directly proportional to the difference in temperatures of the body and the surroundings, or I can say the ambient temperature. कहने का क्या मतलब है कि ये जो हीट लॉस हो रहा है, द रेट ऑफ लॉस ऑफ हीट, ये हीट लॉस कहां से होगा? उस बॉडी से जो हायर टेम्परेचर पे है। अब ये जो रेट ऑफ हीट लॉस है वो किससे प्रोपोर्शनल है? दिस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। किससे प्रोपोर्शनल है? टू द डिफरेंस इन टेम्परेचर ऑफ द बॉडी, मतलब बॉडी का जो टेम्परेचर है वो, एंड द सराउंडिंग्स। सराउंडिंग्स मतलब जो एम्बियंट टेम्परेचर है वो, मतलब एक सॉलिड ब्लॉक अगर हम कंसिडर करें तो वो हमारा बॉडी हो जाएगा, एंड इफ दैट इज लूजिंग हीट तो वो कहाँ हीट लॉस करके हीट को किसको प्रोवाइड कर रहा है? एयर को। इन दैट केस एयर टेम्परेचर क्या है? एम्बियंट टेम्परेचर। तो यहां से हमें एक फॉर्मूला मिलता है, Q डॉट इज इक्वल टू H इंटू A इंटू T2 माइनस T1, वेयर वॉट इज दिस Q डॉट? दिस Q डॉट इज द रेट ऑफ हीट ट्रांसफर और द हीट ट्रांसफर पर यूनिट टाइम। जैसे ही आपको बोला जाए रेट तो समझ जाइएगा यहाँ पे क्या है, हीट डिवाइडेड बाय क्या है, टाइम, दैट इज इक्वल टू Q डॉट। रेट मतलब हीट ट्रांसफर पर यूनिट टाइम, ये हो गया Q डॉट। इसका यूनिट आपको मिलेगा वॉट में, ठीक है? तो इसे हम W से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो दिस इज योर Q डॉट। नेक्स्ट टर्म यहाँ पे क्या है? H। ये H क्या है? हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट। H, this is heat transfer coefficient. Next term क्या है? A. A क्या है? Area of the object. जो भी आपका body है उसका area. Next दो temperature के terms है, पहला है T2. T2 क्या है? Temperature of the object और जो solid temperature of the object or the solid surface which you have or the body, right? Next is T1. T1 is temperature of the surroundings, that means the ambient temperature or the temperature of the air. Okay, now this T1 and T2, if we consider SI unit, to inka unit kya ho jayega? Kelvin. A क्या है? एरिया ऑफ द
T1 एंड T2 समझ में आया? केल्विन में है. A क्या है? एरिया ऑफ द ऑब्जेक्ट, दैट इज इन मीटर स्क्वायर. सो ऑन दैट बेसिस व्हाट विल बी द यूनिट ऑफ H? यूनिट ऑफ H विल बी व्हाट पर मीटर स्क्वायर केल्विन. सो नाउ वी हैव अंडरस्टूड अबाउट द फॉर्मूला, वी हैव अंडरस्टूड ऑल द यूनिट्स. ये सारे यूनिट्स किस में है? SI यूनिट्स में है. सो विल नाउ मूव ऑन टू द न्यूमेरिकल. ये जो न्यूमेरिकल है, दिस हैज ऑलरेडी कम इन 2018 एंड इट कैरीड 2 marks. एज यू आर फोकसिंग ऑन 2020 गेट एग्जाम, लेट मी टेल यू वेरी क्लियरली, फोकस ऑन द न्यूमेरिकल पार्ट मच मोर देन द थियोरिटिकल पार्ट, बिकॉज हियर यू हैव टू पुट आंसर. सो एज यू आर पुटिंग आंसर, देर विल नॉट बी एनी नेगेटिव मार्किंग. तो अगर आपका आंसर सही हुआ तो फुल मार्क्स आपके हैं. तो इस वजह से कोशिश हमारी ये रहनी चाहिए कि हम जब प्रिपेरेशन करें तो ज्यादा फोकस हमारा न्यूमेरिकल पोर्शन पे ही हो. नाउ लुक एट द क्वेश्चन. द क्वेश्चन सेज द रेट ऑफ हीट ट्रांसफर फ्रॉम अ मेटल प्लेट इज 1000 watt पर मीटर स्क्वेयर. The surface temperature of the plate is 120 degrees Celsius and ambient temperature is 20 degrees Celsius. B. Convective heat transfer coefficient in watt per meter square degree Celsius using the Newton's law of cooling will be dash. Now, गेट के क्वेश्चन पेपर में जो मैक्सिमम क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करने के लिए यू हैव टू अप्लाई योर कॉमन सेंस. नाउ वेयर विल यू अप्लाई योर कॉमन सेंस? लुक एट द क्वेश्चन केयरफुली. Here it has said the rate of heat transfer from a metal plate is 1000 watt per meter square, right? That means 1000 watt agar sirf consider kare, to value kiska diya hua rehna chahiye? Q dot ka, kyunki humne kya padha tha? Q dot ka unit hota hai watt. Lekin yahan pe kya bola hai? W per meter square. Matlab yahan pe kis cheez ki value hume provide kar di gayi hai? Value provide kar di gayi hai Q dot upon A ki. बेसिक फॉर्मूला क्या था? Q डॉट इज इक्वल टू एच इंटू ए इंटू टी टू माइनस टी वन. तो इसी फॉर्मूला में क्या किया, A को इस साइड में लेकर आ गए. सो Q डॉट बाई A दैट इज इक्वल टू 1000 वॉट पर मीटर स्क्वायर. दिस हैज बीन गिवन इन द क्वेश्चन. ये आपको समझना कहां से था? यूनिट से. नेक्स्ट क्या बोला है क्वेश्चन में? द सर्फेस टेम्परेचर ऑफ द प्लेट इज 120 डिग्री सेल्सियस एंड एम्बियंट टेम्परेचर इज 20 डिग्री सेल्सियस. सर्फेस टेम्परेचर ऑफ द प्लेट, प्लेट मीन्स हियर द बॉडी, दैट मीन्स द ऑब्जेक्ट. सो टी टू का वैल्यू कितना दिया हुआ है? 120 डिग्री सेल्सियस एंड एम्बियंट टेम्परेचर मतलब सराउंडिंग टेम्परेचर, सो दैट इज टी वन 20 डिग्री सेल्सियस. अब निकालना क्या है? द कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट, दैट मीन्स आपको क्या निकालना है? एच का वैल्यू निकालना है. यूनिट ऑलरेडी दे हैव मेंशन्ड वॉट पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेल्सियस. देखिए डिग्री सेल्सियस बोल दिया गया है, इसलिए हम टेम्परेचर के यूनिट्स को चेंज नहीं करेंगे. सो लेट अस सॉल्व दिस क्वेश्चन. क्यू डॉट बाई ए का वैल्यू 1000 है, सो आई एम पुटिंग हियर 1000. सो दिस 1000 विल बी इक्वल टू एच इन टू टी टू का वैल्यू कितना है? 120 माइनस टी वन का वैल्यू कितना है? 20. सो 120 माइनस 20 दैट इज 100. सो 1000 इज इक्वल टू एच इन टू 100 और दिस एच विल बी इक्वल टू 1000 डिवाइडेड बाई 100. So that is equal to 10.
सो हियर आंसर बिकम्स 10 और यूनिट ऑलरेडी लिखा हुआ है वॉट पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेल्सियस. सो यू कैन सी द क्वेश्चन इज वेरी सिंपल. लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट्स कहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारे पास तो क्यू डॉट है, एच है, ए है, टी टू माइनस टी वन है. तो क्यू डॉट का वैल्यू दिया हुआ है 1000, ए का वैल्यू तो हमें दिया ही नहीं गया है, तो हम एच का वैल्यू कैसे निकाले. लेकिन ए का वैल्यू दिया गया है. कैसे दिया गया है? क्यू डॉट बाई ए के फॉर्म में दिया गया है. तो यूनिट्स पे ध्यान रखिएगा. द मोमेंट यू विल कंसिडर यूनिट्स यू विल अंडरस्टैंड द क्वेश्चन वेरी वेल एंड क्वेश्चन सॉल्विंग विल बिकम वेरी इजी फॉर यू. सो दिस वॉज ऑल अबाउट कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर. देर आर मेनी अदर टॉपिक्स विच आई विल बी अपलोडिंग इन अदर वीडियोज. टिल देन व्हाटएवर आई हैव